अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम अपने किचन का रिव्यू करने वाले हैं। हम आपको दिखाते हैं अपना किचन। सबसे पहले ये हमारा छोटा किचन है। यहाँ पर कभी कभी कुछ कुछ बनाना होता है तो हम बना लेते हैं इसमें। ये सेपरेट रखा हुआ है। ये डीप फ्रीज़र है जिसमें मैंने अपने गोश्त वगैरह रखे होते हैं। और ये मेरा छोटा फ्रिज है जिसमें मैंने सारी वेजिटेबल वगैरह रखी होती हैं। स्टाफ का फूड इसमें रखा होता है। ये डीप फ्रीज़र है। ये हमारी दूसरी सब्जियां रखी हुई हैं। अब हम आपको बड़ा किचन दिखाते हैं। ये मेरा बड़ा किचन है जिसमें मैं कुक करता हूँ यहाँ पर। और ये देखें, ये उल्टे काम जो है ना ये कर रहा है। क्या कर रहे हैं उस्ताद जी? ये जो पाइप फिट कर रहा हूँ। देखें, ये हमारे पास एक वाहिद बंदा है जो सारे उल्टे काम यही करता है। घर में उल्टा काम होता है ना। ये देखें, ये मैंने इसको ये चीज़ चेंज करके इधर फिट किया और अच्छा ये किया। बिल्कुल बेहतरीन फिट है। ओह अच्छा किया है। चलें करें। तो ये हमारा फ्रिज है जो हम इसमें दूसरी चीज़ें रखते हैं अपनी। कोक और जैम, नाश्ते का सामान इसमें सारा होता है। ये इसमें भी हम कुछ बर्फ़ वगैरह रख लेते हैं या कभी कुछ ऐसा रखना होता है तो रख लेते हैं। ये हमारा पानी का डिस्पेंसर है। ये मेरा किचन है जिसमें हम खाना वगैरह इसमें बनाते हैं। तो आप कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा मेरा किचन। और लाइक करें और सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताइए लाजमी कि कैसा लगा है आपको।